हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं देवेंद्र कर और आप देख रहे हैं प्रो लाइफ। फ्रेंड्स, गले में दर्द, कोल्ड और उसके साथ साथ फीवर, ये विंटर सीजन में ज़्यादातर आपको देखने को मिलेगा। ये सारे कॉम्प्लिकेशंस होता है और उसके साथ साथ कफ भी बहुत ज़्यादा जम जाता है आपकी चेस्ट में। बात करेंगे क्यों ये कफ, कोल्ड, फीवर या थ्रोट पेन क्यों होता है, तो पूरा डिटेल्स में जानेंगे। वीडियो को पूरा इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो को एंड तक देखिए। तो फ्रेंड्स, थ्रोट पेन, फीवर, कोल्ड और कफ, ये अक्सर ठंडे के मौसम में ज़्यादातर देखने को मिलता है और उसके साथ साथ कभी कभार आपको छींक भी होता है। तो ये ज़्यादातर पोल्यूशन की वजह से हो या जो इन्वायरमेंटल की मॉइस्चर की वजह से आपको ये सारे एलर्जी टाइप की ये हो सकता है। तो गर्दन के नीचे आपकी जो ग्लैंड है, ये इसमें जो स्वेलिंग आ जाता है तब भी ये प्रॉब्लम आपको देखने को मिलता है। इसमें हम जनरली बात करते हैं कि हमारा टॉन्सिल जो है ये स्वेलिंग हो गया है, तो इसको जनरली मेडिकली इसको ग्लैंडुलर फीवर कहा जाता है। तो बात करेंगे इसके बारे में। देखा जाए तो इसमें आपके थ्रोट में ज़्यादातर पेन होता है या कभी कभार कोल्ड होता है और ज़्यादा कोल्ड में आप सफ़र कर सकते हैं। कफ भी जाम हो सकता है और आपकी रनी नोज भी हो सकता है और चेस्ट डिस्कम्फर्ट भी कई बार आपको देखने को मिलता है और उसके साथ साथ आपको हाई फीवर भी रह सकता है और टायर्डनेस भी आप में रहता है। तो ये किस लिए होता है? तो ये जनरली हो सकता है कि ये एक वायरल टाइप की फीवर हुए और इसमें सबसे मोस्ट कॉमन कॉज जो मोस्टली जो देखने को मिलता है वो सोर थ्रोट यानी फेरेंगाइटिस आपको ज़्यादातर देखने को मिलता है। ग्लैंडुलर फीवर हो या फेरेंगाइटिस हो, ये एक ही बात है, ये आपको ये हो सकता है। इसमें आपको थ्रोट की पेन, मैंने जो भी सिम्टम्स बोला, ये सारे प्रॉब्लम्स आपको हो सकता है। ये दोनों एक ही बात है। तो बात करेंगे क्या क्या सोल्यूशन हो सकता है। तो अगर ऐसे परिस्थिति हो जाए तो आप क्या करेंगे? तो पहले आपको तो अच्छा सा रेस्ट आपको चाहिए। आप ज़्यादा देर तक आपको सोने की ज़रूरत है। आप थोड़ा आपकी बॉडी को रेस्ट दीजिए और ज़्यादा फ्लूइड इंटेक करने की आप कोशिश कीजिए। और जिस फूड से आपको कंफर्टेबल है आप उस फूड को इंटेक कर सकते हैं या उस बेवरेज को आप इंटेक कर सकते हैं। और उसके साथ साथ अगर आप इसकी होम रेमेडीज करना चाहते हैं तो कुछ गार्गल कीजिए। सॉल्ट वाटर गार्गल आप कर सकते हैं या घर में दिन में 3 से 4 बार आप काढ़ा वगैरह बना के आप इसको ले सकते हैं। और कुछ एलोपैथिक ट्रीटमेंट के बारे में देखा जाए जो कॉमनली मोस्टली यूज होता है, आप इसमें जो एंटीबैक्टीरियल कुछ ड्रग आप यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि एजिथ्रोमाइसिन्स और एरिथ्रोमाइसिन्स वगैरह आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। और फीवर भी रहता है, फीवर में आप पैरासीटामोल आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। या जो दर्द होता है, आपकी थ्रोट में दर्द होता है, उसके लिए भी ये पैरासीटामोल आपकी वार कर जाएगा। मार्केट में बेटाडिन गार्गल भी आपको मिलता है, उस गार्गल को भी आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। ज़्यादातर इसमें देखा गया है कि आपकी कफ ज़्यादातर टाइट हो जाता है आपकी चेस्ट में, कफ डिस्कम्फर्ट आपको फील होता है चेस्ट में, तो इसमें आप कुछ कफ सिरप भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको मार्केट में एस्कोरिल एलएस करके भी कुछ कफ सिरप आता है, एलएस वाला, लिवोसाल्बुटामॉल, एम्ब्रोक्सोल ऐसे करके कुछ कफ सिरप आता है, तो आप उस कफ सिरप को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और उसके साथ साथ कुछ विटामिन भी आप ले सकते हैं, जैसे कि विटामिन बी कॉम्प्लेक्स सी विद जिंक, ये वाला विटामिन आप ले सकते हैं। इसमें आपको बहुत जल्द आराम मिल जाएगा। तो इसमें आपकी जो थ्रोट पेन, फीवर, कोल्ड या कफ, ये सारे समस्या आपको 3 से 4 दिन में आपकी ये समस्या जो ये ठीक हो जाएगा। ये था ग्लैंडुलर फीवर के बारे में कुछ कॉमन इन्फॉर्मेशन। आशा करता हूँ ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए इन्फॉर्मेटिव जरूर होगा। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आएगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया या ग्लैंडुलर फीवर के बारे में आपको कुछ इन्फॉर्मेशन मिला तो वीडियो को लाइक कीजिए, आपके दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल बटन को भी दबा दीजिए। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए और प्रो लाइफ देखते रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।